सियालकोट में इससे पहले कोई भी बंदा इस तरह की ट्यूनिंग नहीं था करता। अगर कोई बंदा करता है तो कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा, जिसमें आपकी गाड़ी का इंजन ऑयल ब्रेक ऑयल मशीन के साथ टेस्ट हो, आपकी गाड़ी के इंजेक्टर्स को अल्ट्रासोनिक मशीन में डाल के क्लीन किया जाए। उसके बाद आपकी गाड़ी के जो स्पार्क प्लग है उसे मशीन के साथ टेस्ट किया जाए। आपकी गाड़ी के कूलेंट के 3 मुख्तलिफ किस्म के टेस्ट हो, जिससे कूलेंट की अथेंटिसिटी का पता चले। पहले नंबर पर गाड़ी में एथिलीन की मिकदार को चेक करना, उसके बाद आपकी गाड़ी का जो कूलेंट है उसका TDS लेवल चेक करना, उसके बाद कूलेंट का pH लेवल चेक करना। उसके बाद ये सारी चीज़ें खोल के अच्छी तरह से क्लीन की जाए और जो चीज़ प्रॉब्लम कर रही हो उसे रिप्लेस किया जाए या एडजस्ट किया जाए। उसके बाद आपकी गाड़ी का जो कैटालिटिक कन्वर्टर है उसे स्पेशल केमिकल के साथ क्लीन किया जाए। अगर आप इस तरह की सर्विसेज चाहते हैं और आप सियालकोट से, तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। जज़ाकल्लाह खैर।